हे गाइस, स्वागत है एक और न्यू वीडियो में। और इस वीडियो में आज मैं ट्रूक ईयरबड्स का रिव्यू करने वाला हूँ, ट्रूक बड्स S1 का। तो इस वीडियो में मैं आज आपको बता दूंगा कि इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है। और अगर आपको ये प्रोडक्ट ख़रीदना है तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, तो आप वहाँ से जाके परचेज़ कर सकते हैं। और हम इसमें कई सारी चीज़ों को कवर करने वाले हैं, जैसे कि इसके माइक्रोफ़ोन के बारे में, इसके चार्जिंग के बारे में। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहले मैं आपको इस प्रोडक्ट के बारे में थोड़ा और डिटेल दे देता हूँ कि मैंने इसे कब परचेज़ किया था और कितना टाइम हुआ है मुझे इस प्रोडक्ट को परचेज़ किए हुए, कैसा साउंड है, कैसा रिव्यू है इसका, और क्या-क्या आपको देखने को मिलता है। और मैं आपको इसका प्रैक्टिकल भी दिखाऊँगा, यानी कि आपको दिखाऊँगा कि ये कितना अच्छा जो है परफ़ॉर्म करता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ मैंने इसे कब परचेज़ किया था। तो देख सकते हैं यहाँ पे, मैं पहले आपको दिखा देता हूँ इसके ऑर्डर डिटेल के बारे में। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, मैंने इसे 14 नवंबर 2022 को जो है परचेज़ किया था ऑर्डर। और ये मेरे को पड़ा था 1300 रुपीज़ का। अब इसका प्राइस 1400 हो चुका है, यानी कि 1399 अब इसका प्राइस हो चुका है। अगर आपको इसे परचेज़ करना है तो नीचे मैंने लिंक दे रखा है, आप वहाँ से इसे परचेज़ कर सकते हैं। तो और भी चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। और इसमें आपको कैश ऑन डिलीवरी भी देखने को मिल जाएगा। और ये देखिए, अब मैं आपको इसका थोड़ा डिटेल के बारे में बता देता हूँ। इसमें आपको मिलता है फिंगरप्रिंट सपोर्ट, पहली चीज़ तो ये हो जाती है। और उसके बाद आप इसे स्लाइडर से ओपन कर सकते हैं, तो ये चीज़ मैं आपको बता दूँगा बाद में। और यहाँ पे आपको इनका जो बैटरी सिस्टम है वो आपको बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। 10 आवर्स की आपको इनकी बैकअप देखने को मिलेगा, यानी कि ये 10 आवर्स तक अच्छे से परफ़ॉर्म कर सकता है, इतना कैपेबल है ये। और अभी मेरे को 1 साल 3 महीने हो चुके हैं, तो मुझे अभी इसमें कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली है। अभी मुझे इसमें 0 प्रॉब्लम्स देखने को मिली है। तो काफ़ी अच्छा जो ये प्रोडक्ट है, आपको रेट के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। और भी चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। और यहाँ पे 72 आवर्स प्लेबैक देख रखा है, यानी कि दे रखा है, यानी कि आप इसे इस डब्बे को चार्ज करने के बाद आप पहले तो इसे ईयरबड्स को चार्ज कर लेंगे, तो वो आपका 10 आवर्स चलेगा। उसके बाद आप इस डब्बे को चार्ज करके जैसे ही आप उसमें ईयरबड्स डालते हैं, ये ऑटोमेटिक ही चार्ज होना स्टार्ट हो जाता है। तो ये काफ़ी अच्छा जो मुझे लगा देखने को इनका चार्जिंग सिस्टम। तो ऐसा करके आप इसे 72 आवर्स तक चला सकते हैं। और देख सकते हैं इसकी प्लेबैक टाइम है इसकी 10 आवर्स। और 62 आवर्स एडिशनल विद 500 एमएच बैटरी केस। तो 500 एमएच चार्जिंग केस आपको इसको देखने को मिलेगा। और भी काफ़ी चीज़ें मैं आपको दिखाता हूँ। और हाँ, इसमें आपको बेस जो है काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। इसमें हाईएस्ट साउंड आपको देखने को मिलेगी, यानी कि आप इसे ज़्यादा साउंड पे करके सुन नहीं सकते। इसमें कुछ ऐसा साउंड दे रखा है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा बेस और साउंड आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो साउंड की प्रॉब्लम आपको बिल्कुल भी नहीं आने वाली। और जैसा कि देख सकते हैं, इन्होंने दे रखा है हाई-फाई पावरफुल म्यूज़िक। तो वही चीज़ मैंने आपको बता दिया कि साउंड आपको इसमें सबसे बेस्ट से बेस्ट देखने को मिलेगा। और हाँ, अगर आपको परचेज़ करना है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है लिंक, या फिर कमेंट बॉक्स में आप देख लेना, वहाँ से आप इसे परचेज़ कर सकते हैं। और भी अगर काफ़ी चीज़ें देखें, तो इसमें आपको माइक का भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलेगा। यानी कि तो इसमें आपको माइक का भी काफ़ी अच्छा सपोर्ट देखने को मिलेगा। थोड़ा-सा हो सकता है इधर-उधर, लेकिन माइक का अच्छा आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा। हालाँकि फ़ोन जितनी माइक आपको देखने को नहीं मिलेगा, फ़ोन जितनी क्लियर वॉइस तो नहीं जाएगी, लेकिन काफ़ी अच्छी क्लियर वॉइस जाती है इसमें। मैंने खुद इसे एक्सपीरियंस किया है। तो माइक का आपको अच्छा सपोर्ट मिलेगा, ऐसा नहीं है कि खराब सपोर्ट मिलेगा, बहुत ही अच्छा मिलेगा आपको माइक का सपोर्ट। और एक ईयरबड्स में इसमें 2-2 माइक दे रखे हैं, यानी कि 2 ईयरबड्स में 4 माइक्स दे रखे हैं। अगर हम इसमें गेमिंग की बात करें, तो अगर आप इसमें पबजी और फ्री फायर खेलना चाहते हैं, तो इसमें मैं आपको उतना अच्छा जो है सजेस्ट नहीं करूँगा इस ईयरबड्स को, क्योंकि इसमें जो फुटस्टेप्स हैं, अगर आपने कभी पबजी और फ्री फायर खेला होगा, तो उसमें फुटस्टेप आते हैं,
वो इसमें थोड़ा आपको स्लो देखने को मिल सकता है, यानी कि कुछ मिलीसेकंड बाद आपको इनकी आवाज़ सुनाई देगी। तो गेमिंग के लिए जो है वायर वाले ही ईयरबड्स सही होते हैं, वायरलेस वाले सही नहीं होते। तो उसके लिए आप वायर वाले ले सकते हैं ईयरबड्स। तो उसके लिए आप वायर वाले ईयरफ़ोन्स ले सकते हैं। ईयरबड्स होते हैं म्यूज़िक सुनने के लिए और स्पोर्ट्स के लिए। तो आप देख सकते हैं, मैं आपको गेमिंग के लिए ये वाला ईयरबड्स सजेस्ट नहीं करूँगा। और अब जो इसका प्राइस है जैसा कि मैंने आपको बताया था वो है 1400 के करीब। और इसमें आपको 2 कलर्स देखने को मिल जाएँगे, एक ब्लैक और एक ब्लू। तो मैं आपको ब्लू वाला सजेस्ट नहीं करूँगा क्यों जब इसमें ब्लू लाइट जलती है तो आपको उतना कुछ पता नहीं लगेगा। तो आप इसमें ब्लैक कलर ही चूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये किस तरह से ओपन होता है। तो हाँ, यही मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई लोगों को इसे ओपन करना नहीं आता। तो ये एक प्रीमियम जो है आपको स्लाइडर मिलेगा। ये देखिए कुछ इस तरह से। कई लोग इसे ऐसे करके ओपन करते हैं, लेकिन ये तरीका गलत है। तो इसमें स्लाइडर लगा हुआ है इसलिए आप इसे स्लाइड करके ओपन कर सकते हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। एंड अब हम बात करते हैं इसके चार्जिंग में, कितना आपको इसमें चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पे अगर आप इसे नॉर्मली यूज़ करते हैं, सिर्फ अगर आप इसमें सॉन्ग सुनते हैं, तो ये कम से कम 10 आवर्स तक चल जाएगा। और अगर आप इसमें गेमिंग करते हैं तो ये 4 से 5 घंटे चलेगा आपका अच्छे से। और अगर हम इसकी चार्जिंग की बात करें कि ये कितने देर में चार्ज होता है, तो वो 1 घंटे में चार्ज हो जाएगा आराम से। तो आप 1 घंटे में चार्ज करके 10 घंटे तक इसे चला सकते हैं, यानी कि आप इसे अलग से चार्ज कर सकते हैं इस ईयरबड्स को 100%। और आप इसे जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसे आप अलग से चार्ज कर सकते हैं। जैसे ही आप इसको इसमें रख देंगे, इस ईयरबड्स को इस डब्बे में रख देंगे, वैसे ही ये चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। देखते हैं इसके फिंगरप्रिंट्स के बारे में कि इसका फिंगरप्रिंट कैसा काम करता है, कितना अच्छा काम करता है। तो इसका फिंगरप्रिंट आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। ये देखिए अगर मैं इसे हल्का सा प्रेस करूँगा तब भी ये जो है सपोर्ट करता है। ऐसा नहीं है कि आपको इसे ज़्यादा हैवी से आपको प्रेस करना पड़े, नहीं। अगर आप इसे हल्का सा भी प्रेस करते हैं इस फिंगरप्रिंट को, तो ये आराम से ऑन ऑफ हो जाएगा। बस आपको इसके सेंटर पे जो है क्लिक करना होता है। ये देखिए, ये आराम से ऑन ऑफ हो जाता है। तो इसका फिंगरप्रिंट काफ़ी अच्छा। और जैसे ही अगर कोई फ़ोन आता है तो आपको एक क्लिक करना होगा बस, और आपका फ़ोन रिसीव हो जाएगा। और अगर आपको कोई म्यूज़िक प्ले करना है तो उसके लिए भी आपको एक क्लिक करना होगा, और वो जो है आपका सॉन्ग प्ले हो जाएगा। तो इसका फिंगरप्रिंट काफ़ी आपको अच्छा सपोर्ट देखने को मिलेगा। और अब हम बात करते हैं इसके बेस की, इसके साउंड की। तो इसका जो बेस है, साउंड है, वो काफ़ी अच्छा है। इससे ज़्यादा बेस और साउंड आपको किसी भी ईयरबड्स में देखने को नहीं मिलेगा। तो साउंड और बेस के हिसाब से ये काफ़ी अच्छा है। आप इसे फुल साउंड पे करके कभी-कभी ही सुन सकते हैं, क्योंकि अगर आप कभी-कभी ज़्यादा साउंड करते हैं तो ये ज़्यादा आपके ईयर्स को हर्ट करता है। और इसे मैंने पर्सनली एक्सपीरियंस किया हुआ है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो इसका साउंड काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। तो साउंड के मामले में ये काफ़ी बेहतर है। और अब हम बात करते हैं इसके माइक के बारे में कि आपको इसमें कितने माइक्स देखने को मिलते हैं। तो इसमें आपको एक ईयरबड्स में 2 माइक देखने को मिलेंगे। मैं आपको एक बार इसे ऑफ करके दिखाता हूँ, तब आपको अच्छे से दिखेगा। तो ये हो चुका है ऑफ। और अगर आपको यहाँ पे दिख रहा होगा तो ये देखिए, अगर आपको यहाँ पे दिख रहा है तो यहाँ पे आपको एक माइक देखने को मिलेगा। आपको दिख रहा होगा यहाँ से। हाँ, और यहाँ पे आपको एक माइक देखने को मिलेगा। ये देखिए, तो यहाँ पे आपको एक ईयरबड्स में 2-2 माइक देखने को मिलेंगे, यानी कि टोटल जो है माइक्स की संख्या 4 हो जाती है। 2 इस ईयरबड्स में देखने को मिलेंगे और 2 इस ईयरबड्स में देखने को मिल जाएंगे। तो माइक का आपको काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिलेगा। और जब आप फ़ोन करते हैं किसी को तब क्लियर वॉइस जाती है, लगभग तो क्लियर ही जाती है। बाकी उतनी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है वो माइक में। तो काफ़ी अच्छा माइक है इसका। और अब बात करते हैं इसकी वारंटी की। तो इसमें आपको 6 मंथ्स की वारंटी देखने को मिल जाएगी।
तो 6 महीने की वारंटी आपको देखने को मिलेगी। अगर 6 महीने के अंदर कोई सी भी प्रॉब्लम आती है तो आप इसे रिपोर्ट कर सकते हैं, वो फ्री में आपका ये सही करके दे देगा। और इसकी 100 प्लस एक्टिव सर्विसेज सेंटर है, तो इन्होंने इनके ऑफिशियल पेज पे दे रखा है। और 10 दिन के अंदर ये जो है आपका रिप्लेस कर देंगे, अगर आपने इसे ऑनलाइन परचेज़ किया है। तो वारंटी के अंदर तो मेरे को एक भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली थी, और अभी तक मुझे इसकी एक भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली थी। तो वारंटी का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है। और अब बात करते हैं कि ये गेमिंग में कैसा है। तो गेमिंग में मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगा। गेमिंग में जो वायर वाले जो ईयरबड्स होते हैं वही बहुत ही अच्छा रहता है, क्योंकि इसमें आपको जो है 85 एमएस की लो लेटेंसी मिलती है, जो कि उतनी अच्छी नहीं है। और जब आप इसमें 3 टाइम्स टैप करेंगे तब ये गेमिंग मोड ऑन हो जाएगा, और तब आपको इसमें 85 एमएस की लेटेंसी मिलेगी। तो ये गेमिंग के लिए, अगर आप पबजी फ्री फायर खेलते हैं तो जो उसमें फुट स्टेप्स आते हैं ना, वो आपको अच्छे से देखने को नहीं मिलेंगे। यानी कि कुछ मिली सेकेंड बाद आपको जो है आवाज़ सुनाई देगी। तो गेमिंग के लिए मैं इसे रिकमेंड नहीं करूँगा। हालांकि ये गेमिंग के लिए बहुत ही सही है, लेकिन मैं आपको बैटल ग्राउंड्स जो ऑनलाइन गेम्स है मल्टीप्लेयर, उनके लिए ये उतना अच्छा नहीं है। तो गेमिंग के लिए मैं इसे सजेस्ट नहीं करता हूँ। और अब बात करते हैं इसके वेट के बारे में। तो ये कितने वेट का है? तो ये लगभग 4 ग्राम्स का होता है, जैसा कि मैं इसको महसूस भी कर पा रहा हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा ये आपको 10 ग्राम का देखने को मिलेगा, यानी कि एक ईयरबड्स आपको 10 ग्राम का देखने को मिलेगा। इन्होंने वैसे तो दे रखा है 4 ग्राम्स का आपको ये, लेकिन मैं जब इसे महसूस कर रहा हूँ तो ये लगभग 10 ग्राम का मुझे दिख रहा है। और इसके डब्बे की बात करें तो वो कम से कम 200-300 ग्राम का मुझे लग रहा है। तो ये काफ़ी हल्का है ईयरबड्स, और काफ़ी अच्छा कान में फिट आ जाता है, चाहे छोटा कान हो या बड़ा कान, सारे कानों में ये फिट आ जाता है। और अगर आप अपने सर को शेक करते हैं, अगर आप रनिंग पे जाते हैं मान लीजिए, तो ये बिल्कुल भी नहीं गिरेगा, ये हिलता भी नहीं है। मैंने पर्सनली इसे यूज़ किया हुआ है। तो रनिंग स्पोर्ट्स के लिए ये बहुत ही अच्छा ईयरबड्स है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और इसके गिरने के 0% चांस है। स्पोर्ट्स के लिए ये काफ़ी अच्छा ईयरबड्स मैं आपको सजेस्ट करता हूँ।